सो दोस्तों हमने मंगाया था अमेज़ोन से रेड ड्रैगन का K630 मैकेनिकल कीबोर्ड विद ब्राउन स्विचेस, जो कि ऑनलाइन रेड ड्रैगन की वेबसाइट से आपको हमेशा सोल्ड आउट मिलेगा। और जो इसकी ऑनलाइन प्राइस है वो अराउंड 1900 रुपये है। तो हमने इसका रिफर्बिश मॉडल अराउंड 1600 रुपये का पड़ा विद 6 मंथ्स की वारंटी के साथ। और जिन्हें ब्राउन स्विचेस एंड ब्लू स्विचेस में डिफरेंस नहीं पता, तो डिफरेंस बहुत छोटा सा है। जो ब्राउन स्विचेस होते हैं वो थोड़े साइलेंट होते हैं एज़ कम्पेयर टू ब्लू स्विचेस। और अभी आप इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस देखिए, फिर मैं आपको इसकी साउंड चेक कराता हूँ। इसके साथ आते हैं 4 स्वैपेबल स्विच, इसकी टोंग्स, ताकि जो इंटरचेंज हो सके। और अब आप इसकी सुनिए साउंड। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें, और अमेज़ॉन लिंक कमेंट में है।